कहानी का नाम छोटी चिड़िया बड़ा काम। एक बार एक हाथी जंगल में चल रहा था। उसे बहुत गर्मी लगी और वह प्यासा हो गया। पास ही एक छोटी सी चिड़िया उसे देख रही थी। वह उड़कर दूर झील से अपनी छोटी सी चोंच में पानी लाई और हाथी पर छींटे मारे। हाथी मुस्कुराया और बोला, तुम इतनी छोटी होकर भी मेरी मदद कर रही हो। चिड़िया बोली, मदद का आकार नहीं, इरादा बड़ा होना चाहिए। सीख, कोई भी छोटा नहीं होता, बस दिल बड़ा होना चाहिए।